अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल हैं तमाम ग्रुप मेंबर्स के। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और रमज़ानुल मुबारक की ढेर सारी आप सब लोगों को मुबारक हो। अच्छा जी, मैं आज आया हूँ लियारी में और लियारी में मीरा नाका इलाके का नाम है। वो दोस्तों आपको जो है ना एक अपने जो है ना ग्रुप मेंबर का एक फार्म दिखाना था। वो कहते हैं ना शौक़ का कोई मोल नहीं है। तो ये जो है ना पेशे के लिहाज से ये ड्राइवर हैं, इनके पास एक सुजुकी है, लेकिन इन्होंने शौक़ से पहले एक गाय रखी हुई थी और अब जो है ना इन्होंने एक भैंस भी लेके आई है और जो है ना ये अपना शौक़ को कंटिन्यू आगे किया है। अपना ड्राइविंग का जो काम है ये भी वो कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ में जो है ना ये जानवर भी ये पाल रहे हैं। तो कराची जैसे शहर में और एक ऐसा गुंजान आबाद सा इलाका है, बहुत छोटी छोटी सी गलियां हैं, छोटे छोटे से यहाँ पे घर हैं, लेकिन इन्होंने जो है ना सफाई भी बहुत अच्छी से मेंटेन की हुई है और बहुत ही मेहनत कर रहे हैं। चलें मैं आपको मिलवाता हूँ इनके साथ और आइए आगे आपको यहाँ से दिखाता भी जाता हूँ मैं। देखें ये एरिया है, टोटल जो है वो घरेलू एरिया है और ये जो है इनका ये फार्म है। वालेकुम अस्सलाम। ये है जी ज़ुहैब भाई का, ज़ुहैब नाम है इनका, ज़ुहैब भाई का छोटा सा फार्म है। ये आप देख रहे हैं, ये ज़ुहैब भाई के पास 2 जानवर हैं और कराची के इलाके लियारी है। लियारी जो है वो ज़्यादा तो मशहूर जो है ना, अगर आप न्यूज़ सुनते होंगे तो गैंग वार की वजह से होगा, गैंग वार की वजह से था, क्योंकि यहाँ पे जो है ना फड्डे ज़्यादा रहते थे, रहमान डकैत और दूसरे कई तरीके के मसले मसाइल। लेकिन यहाँ पे जो है ना इलाका बहुत गुंजान है, जगह बहुत छोटी छोटी है, लेकिन इस तरीके से बहुत लोगों ने जो है ना छोटे छोटे से शौक़ किए हुए हैं। तो ज़ुहैब भाई सबसे पहले तो भाई अस्सलाम वालेकुम, और ये बताओ सबको, हमारे ग्रुप मेंबर्स को, कि इसके अलावा आप जो है ना क्या काम करते हो? मैं अपना ड्राइवर सुजुकी चलाता हूँ। अच्छा, लोडिंग मार्केट जोड़े बाज़ार में। अच्छा, और बकाया ये शो के टाइम पास के लिए रखा हुआ है, शौक भी हो रहा है, कारोबार भी थोड़ा थोड़ा चल रहा है। अच्छा, ये बताओ सबसे पहले कि मतलब आपको कब से ये पड़ा आपको शौक़, मतलब कितना टाइम आपको हो गया आपने सोचा कि यहाँ रखेंगे ये जानवर, और किस तरीके से आपको ख्याल आया? जगह आपके पास नहीं है, बहुत छोटी सी जगह है, लोग ज़्यादातर यही समझते हैं ना कि इस काम के लिए जगह बहुत चाहिए होती है, पैसे बहुत ज़्यादा चाहिए होते हैं। कितने पैसे थे आपके पास जब आपने काम शुरू किया था? मेरे पास तकरीबन 2.5-3 लाख रुपए थे। 3 लाख रुपए थे? हाँ, 3 लाख रुपए थे। अच्छा, फिर आप गाय लेके आए? गाय लेकर आया तो दूध यहाँ का इसका ज़्यादा था, तो ये था कि लोग सोचते कि यार ये दूध ज़्यादा है तो मुआवजा दे दिया करो। अच्छा, तो आगे पीछे कर करके लोगों ने भैंस लाओ साथ में, हमारे पड़ोसी में से सीधा सा है, तो भैंस का खुद भी शौक है, ज़माने से खुद ही शौक रखते हैं हम लोग। अच्छा, ये बताओ कि अभी दूध क्या रुपये फ़रोख्त कर रहे हो? दूध यहाँ पे 100 रुपये फ़रोख्त हो रहा है। 100 रुपये किलो फ़रोख्त हो रहा है। अब 2 जानवर जो तुमने लिए थे, कितने पैसों के लिए थे, यानी कि कितनी रकम मालियत के थे? तो भैंस मेरी 1,85,000 की आई है। अच्छा, और गाय मेरी आई है 1,70,000 में। गाय 1,70 की, 1,85, 1,70, यानी कि 3,15,000 रुपये में। 3,15,000 की। अच्छा, अभी रोज़ाना का दूध आपका कितना हो रहा है? रोज़ाना का दूध मेरा हो रहा है 12 लीटर गाय का, और ये 9 लीटर, तो 21 लीटर हो जाती है। 21 किलो दूध हो रहा है। हाँ। 21 किलो दूध 100 रुपये किलो के हिसाब से फ़रोख्त कर रहे हो? जी जी जी। तो उसमें 2-3 किलो मेरे घर का हो जाता है, बकाया 18-19 किलो बस निकल जाता है। 18 किलो यानी कि 1800 का रोज़ दूध सेल कर। निकल लेता हूँ मैं। अच्छा, 1800 रुपये का दूध सेल होता है, ख़र्चा कितना हो जाता है? खर्चा मेरा 1100-1200 तक हो जाता है। 1200 का खुराक खर्चा, खुराक का, हाँ, यानी कि 600 रुपये आपको रोज़ के 600 रुपये का टाइम का, दिन का, एक जानवर का बच जाता है। बहुत ज़्यादा। 1800 का पूरे दिन का दूध सेल होता है? दिन का दूध 1800 का सेल होता है, इन दोनों का खुराक जो है ना 1100-1200 तक होता है। 1200 का? 1200 तक 600। 600। अब 1800 में से अगर 1200 निकालते हैं तो पीछे बचते हैं 600, यानी कि आप महीने के 24,000 बचा रहे हो। हाँ हाँ। कितने महीने हो गए जानवर बांधे हुए?
मेरे पास तो गाय से तो तकरीबन 5-6 महीने हो गए, 7 महीने हो गए। 7 महीने हो गए। हाँ, भैंस का ये तीसरा महीना चल रहा है। तीसरा महीना भैंस का हाँ। चल रहा है। अच्छा ये बताओ, क्या मतलब सुबह की रूटीन क्या है, किस टाइम उठते हो, किस तरह मैनेज करते हो? यानी कि ज़्यादातर ये कहा जाता है कि अगर आप डेयरी फार्मिंग का काम करो तो पूरा दिन इसी में ही लगे रहते हैं, सुबह से शाम तक। आप गाड़ी भी चलाते हो, किस तरीके से मेंटेन करते हो? सुबह उठते हो, किस टाइम उठते हो, किस वक्त जाते हो, फिर इनको घास किस टाइम डालते हो, दूध किस टाइम निकालते हो, क्या हिसाब आपने रखा हुआ है? हमारा हिसाब ये है कि सुबह जैसे उठता हूँ, रमज़ान का जो चल रहा है, तो शहरी के बाद डायरेक्ट यहाँ पे आना पड़ता है। अच्छा। तो शहरी के बाद इनको जो है चुवाई वुवाई करके सफाई वगैरह करके तो दिन को एक दफ़ा चक्कर लगाना पड़ते हो। मैं खुद हूँ तो खुद आ जाता हूँ, नहीं तो घर वाले हमारे आ जाते हैं। बस पानी वानी पिलाना, जगह साफ़ करना, वो लोग कर जगह साफ करना होता है। बकाया। अच्छा, आपको मोहल्ले वालों ने कभी नहीं शिकायत की कि स्मेल आ रही है, जगह छोटी है? कभी जैसे बल्दिया वाले तंग करते हैं, आबादी के इलाकों में नहीं रखने देते हैं जानवर वगैरह? हाँ, वो बात आपकी सही है, लेकिन मेरी जगह बंद है। अच्छा स्मेल इतनी बाहर जाती नहीं है। अच्छा। मैं स्मेल छोड़ता ही नहीं हूँ, गोबर वगैरह ज़्यादा होता ही नहीं, मैं निकालता हूँ उसी टाइम। अच्छा, ये गोबर के लिए तो मैंने ये देखा आपने पूरा ये लगा के ये रखा हुआ, आप इसकी सफाई आपने बहुत अच्छा। ये बताया कि ये कट्टी आपकी कितने महीने की होगी है माशाल्लाह से? 2 महीने 3 महीने हो गए मेरे ख्याल से। अच्छा, आप हार्मोन तो कोई इस्तेमाल नहीं करते हो ना, किसी किस्म का कोई टीका वगैरह? कुछ भी नहीं, बिल्कुल कोई टीका वगैरह नहीं लगता, हाथ से लगाते हो? कुछ भी नहीं ना। कोई आपसे जो लोग दूध लेते हैं इस बात से तो ज़्यादा खुश होते होंगे कि बहुत उनको ज़्यादा, हाँ, कराची यार। जैसे शहर में जो है ना, मोहल्ले के अंदर ही दूध मिल रहा है, और दूध भी बहुत साफ सुथरा मिल रहा है, हाँ। बगैर किसी टीके वगैरह के। गाय को मेरे 7 महीने में आज तक मैंने किसी को टीका दूध के लिए कोई नहीं, कुछ नहीं लगाया। अच्छा, हाँ। ये कट्टी जो है ये तकरीबन हो गई है 3 महीने की, हो गई है 2 महीने की, 2 महीने की हो गई है। 2 महीने, तीसरा महीना। तीसरा महीना इसको शुरू हो चुका है। तीसरा महीना शुरू हो चुका है। तीसरा महीना इसको शुरू हो चुका है। माशाल्लाह से इसकी सेहत देखें आप लोग। 70 दिन की। हाँ, और ये बछड़ा जो है ये तकरीबन हो चुका है इसको 6 महीने। अच्छा, आपको एक बात मैं बताऊं कि सुहेब भाई बछड़े को पानी बिल्कुल नहीं पिला रहे थे। इनके जहन में ये बात आती थी कि जब इसको पानी पिलाते हैं तो उसको मोशन लग जाते हैं। फिर उन्होंने मुझसे पूछा था, मैंने कहा ऐसी कोई बात नहीं, इसको पानी पिलाओ। पानी अब इसको पिलाना शुरू किया है। ये अभी भी माँ के दूध के ऊपर ही है। एक इन्वायरमेंट इस तरीके की होती है कि जानवर जो है ना खुली जगह पे होते हैं, धूप वगैरह लगती है थोड़ा, लेकिन ये जगह बहुत छोटी है। आप देखें, आप पूरा बाहर से अगर जायज़ा ले लें तो ये इतनी सी जगह है। एक छोटा सा सिंगल कमरे का। हाँ, ये एक सिंगल कमरे की जगह है। उन्होंने 2 पोर्शन इस तरीके से कर दिए, एक साइड पे घर का हिस्सा कर दिया और एक साइड पे जो है ना जानवर का कर दिया। अच्छा, पानी आपने गर्मी के अंदर 24 घंटे डाल के रखा हुआ है। ये खुली भरी रहती है। ये देख लें आप, ये खुरली के अंदर जो है भाई ने पानी भर के रखा हुआ है गर्मी की वजह से, कि ये जिस टाइम ये लोग इनको खुराक डालते हैं उस टाइम पानी निकाल देते हैं। खुराक जैसे ही जानवर खा लेता है उसके बाद जो है यहाँ पे पानी भर देते हैं। अच्छा, गाय के नीचे भी हाजिर टाइम 14 किलो दूध है और भैंस के नीचे जो है ना इस टाइम 10 किलो दूध है। कट्टी को ये पिला रहे हैं। ज़रा भैंस के नज़दीक तो ले जाएं हमें। जी। अच्छा, भैंस का जो कलर है ना ये थोड़ा थोड़ा सा लाल हो रहा है। वजह ये है कि इसको धूप नहीं लग रही है। और ओवरऑल भैंस इनकी माशाल्लाह आप देख लें, ये सिंध की भैंस है। सफाई बड़ी रखी हुई उन्होंने, मेरे शागिर्द ही हैं ना ये, तो मैं भी कोशिश तो पूरी करता हूँ कि सफाई रहे ज़्यादा। माशाल्लाह से ज़रा सी भी आप यकीन करें, मैं इस कमरे में बैठा हुआ हूँ, मुझे ज़रा सी भी स्मेल नहीं आ रही है बिल्कुल भी। मतलब ऐसा महसूस नहीं हो रहा कि हम किसी जानवरों के कमरे में बैठे हुए हैं। लाइट इस वक्त नहीं है, देखें पंखे भी बंद हैं, लेकिन स्मेल ज़रा सी भी नहीं आ रही है। सफाई इन्होंने बहुत मेंटेन की हुई है। और ये फ़र्श भी इन्होंने खुद ही बनाया था, क्योंकि पिछली दफ़ा मैं आया था तो उस वक्त ये फ़र्श बनाना था। ये खुरली इन्होंने खुद बनाई हुई है। बड़ी जो है ना ये मेहनत बहुत कर रहे हैं माशाल्लाह से इन 2 जानवरों के। ये ऊपर इनका शौक़ है ज़ोएब भाई का। तो ये मैं आप सब लोगों को वीडियो दिखाने का मकसद ये है कि बहुत सारे भाइयों के ग्रुप के अंदर सवाल आए हुए होते हैं कि ढेर सारे पैसे होने चाहिए, बहुत ज़्यादा जगह होनी चाहिए, चारे की ज़मीन होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा मतलब सवाल आए हुए होते हैं। और नीचे बहुत ज़्यादा लोग कमेंट भी कर रहे होते हैं। तो देख लें भाई, चारे की ज़मीन है नहीं, कुछ नहीं है। पैसे थे ढेर सारे। कुछ नहीं है। तो ये शौक़ है इन्होंने, बस ये पूरा कर रहे हैं इसको। बाकी आगे क्या होगा, गाय को 7 मंथ हो गए हैं डिलीवरी को, अब जो है ना 3 दिन हो गए हैं। इसको AI करवा दिया है, यानी कि हीट में आई थी, इसको क्रॉस करवा दिया है। अल्लाह पाक बेहतर करेगा। इस वक्त तक तो माशाल्लाह से अभी तक ना कोई बीमारी आई है, ना किसी किस्म का कोई इशू आया है।
मुसलसल राब्ते में होते हैं मुझसे, और क्या नाम है, फीड भी मेरे पास ही आती है। लेकिन जो है ना, आगे ड्राई पीरियड में क्या सिचुएशन आती है, किस तरीके से खर्चे को मेंटेन करते हैं, फिर ये प्रैक्टिकली चल रहा है काम कि अभी जो टोटल सब कुछ ख़रीद के लेके आ रहे हैं, ड्राई पीरियड में क्या हिसाब किताब होता है, फिर इंशाल्लाह ताला इस बात से भी आपको जो है ना अपडेट करूँगा आगे में। तो दुआओं में याद रखिएगा, इंशाल्लाह ताला फिर दोबारा नेक्स्ट टाइम मैं लाइव आऊँगा। और बहुत सारे ऐसे फार्मर रात हैं जिनका जो पेशा कोई और था, और वो जो है ना अब उन्होंने इस डेयरी फार्मिंग को अपनाया है। इंशाल्लाह ताला मैं स्टेप बाय स्टेप जो है ना वो आपके सामने लेके आऊँगा। बहुत जल्दी मैं आप लोगों की दोबारा एक मुलाकात करवाऊँगा। आमिर भाई हैं दुम्बा गोट में, उन्होंने अपना फार्म शुरू किया, तकरीबन 6 महीने उनको भी हो गए हैं, और उनके जानवर भी मैंने ख़रीदारी करवा के दिए थे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अभी उन्होंने दूध की दुकान भी अपनी बना ली है, अपने फार्म से दूध ले जाके और वो अपनी दुकान के ऊपर सेल कर रहे हैं। ऐसी छोटी छोटी कराची के अंदर बहुत सारी जो है ना, मतलब आपको कह दूं कि इसको कह सकते हैं कि चेंज आ रही है। तो दुआओं में याद रखिएगा, इंशाल्लाह ताला फिर दोबारा लाइव आएंगे, आप लोगों के साथ गपशप लगाएंगे। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।